सब्सक्राइब करें होम रेसिपीज हिंदी यूट्यूब चैनल को और क्लिक करें बेल आइकॉन को ताकि आपको मिले लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले और ये बिल्कुल फ्री है। हाय फ्रेंड्स, होम रेसिपीज हिंदी में आपका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं पोहा कटलेट। ये बहुत ही सिंपल और इजी रेसिपी है और इसका टेस्ट भी डिलीशियस है, तो आप इसे स्नैक में बनाकर एक बार ज़रूर ट्राई करें। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। और सबसे पहले हम इसके इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। तो इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर 1 कप पोहा लिया है। दो आलू लिए हैं, इसे हमने बॉईल कर लिया है। बॉईल करने के बाद हमने इसे ग्रेट कर लिया है। आप इसे मैश करके भी यूज कर सकते हो। हरा धनिया बारीक कटा हुआ, 2 हरी मिर्ची बारीक कटी हुई, कुटी हुई लाल मिर्च, आधा चम्मच आमचूर पाउडर, आधा चम्मच हल्दी, नमक आप अपने टेस्ट के मुताबिक यूज कर सकते हो। हमने यहाँ पर आधा चम्मच जीरा लिया है। जीरे को हमने हल्का सा भूनकर इसे क्रश कर लिया है। आप जीरा पाउडर भी यूज कर सकते हो। और ऑयल कुकिंग के लिए। तो चलिए अब हम इसे बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हम सबसे पहले पोहा को अच्छे से वॉश कर लेंगे। तो एक बाउल ले लेंगे और इसमें हम पोहा डाल देंगे। अब हम इसमें पानी डालेंगे। हमें इसे 2-3 पानी से अच्छे से वॉश कर लेना है और वॉश करके हम इसे ड्राई कर लेंगे। तो देखिए हमने यहाँ पर इसे 2-3 पानी से अच्छे से वॉश कर लिया है। अब हम इसे अच्छे से इस तरह से मैश करेंगे हाथ से और बिल्कुल हमें इसका सॉफ्ट डो बना लेना है। अब हम इसमें ये बॉईल किए हुए ग्रेट किए हुए आलू डालेंगे और इसके साथ ही हम इसमें मसाले डालेंगे। तो जीरा पाउडर डालेंगे आधा चम्मच जितना, हल्दी डाल देंगे, हरा धनिया डालेंगे बारीक कटा हुआ, हरी मिर्च डालेंगे, नमक डाल देंगे इसके अंदर, आमचूर पाउडर डालेंगे। आप इसकी जगह पर लेमन जूस भी यूज कर सकते हो। कुटी हुई लाल मिर्च डालेंगे आधा चम्मच जितना। सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। तब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए हमने यहाँ पर सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया। अब हम ऑयल ले लेंगे, हाथ पे ऑयल लगाएंगे। अब हमने जो मिक्सचर तैयार किया है इसमें से थोड़ा मिक्सचर लेंगे, हाथ पे हम इस तरह से इसे रोल करेंगे और अब हम इस तरह से इसे लॉन्ग शेप में बनाकर तैयार कर लेंगे। तो अब हम इसी तरह से दूसरे भी कटलेट बनाकर तैयार कर लेंगे। आप इसे राउंड शेप में भी बना सकते हो। तो देखिए आप इसे इस तरह से राउंड शेप में बनाकर इसे सैलो फ्राई कर सकते हो। हम यहाँ पर इसे डीप फ्राई करने वाले हैं। तो देखिए हमने यहाँ पर सारे कटलेट बनाकर तैयार कर लिए। अब हम इसे डीप फ्राई करेंगे। तो कटलेट फ्राई करने के लिए हमने यहाँ पर ऑयल को पहले से ही हाई फ्लेम पर गर्म कर लिया है। अब हम गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे और कटलेट फ्राई करेंगे। तो कटलेट को हमें मीडियम फ्लेम पर फ्राई करना है जब तक ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। हम इसे तब तक फ्राई करते रहेंगे। तो अब हम इसे एक साइड से फ्राई होने देंगे। उसके बाद हम इसे टर्न करेंगे और इसे दूसरी साइड से फ्राई करेंगे। तो चलिए अब हम इसे टर्न करते हैं। तो एक फोक ले लेंगे और इस तरह से हम इसे हल्के हाथ से टर्न करेंगे और इसे अच्छे से फ्राई होने देंगे। तब हम इसे फिर से टर्न कर देंगे। हमें इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है, क्रिस्पी होने तक फ्राई करना है इसे। तो देखिए यहाँ पर कटलेट फ्राई हो चुकी है, गोल्डन ब्राउन हो चुकी है और क्रिस्पी भी हो चुकी है। अब हम इसे निकाल लेंगे। इस तरह से हमें इसे थोड़ी देर रहने देना है ताकि इसका एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाए। अब हम इसी तरह से दूसरे कटलेट को फ्राई कर लेंगे। तो गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और हम इसे टर्न कर करके फ्राई करते रहेंगे जब तक कि कटलेट जो है वो गोल्डन ब्राउन ना हो जाए और क्रिस्पी ना हो जाए। हमें इसे तब तक फ्राई करना है। तो अब हम इसे टर्न करेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमारे सारे कटलेट फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसे निकाल कर डिश आउट करेंगे। सो नाउ रेडी है हमारे पोहा कटलेट। आप अपने घर पे इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। कटलेट बहुत ही अच्छे बने हैं, बहुत ही क्रिस्पी बने हैं। आप इसे टोमेटो केचप के साथ या फिर किसी भी चटनी के साथ खा सकते हो। आई होप कि आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग। थैंक यू।